العلم هو النور الهادي والمفتاح لكل الخير من يريد الله به خيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نون والقلم وما يسطرون. ما أنت بنعمة ربك بمجنون. وإن لك لأجرا غير ممنون. وإنك لعلى خلق عظيم. فستبصر ويبصرون. بأيكم المفتون. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. فلا تطع المكذبين. ودوا لو تدهن فيدهنون. ولا تطع كل حلاف مهين. هماز مشاء بنميم. مناع للخير معتد أثيم. عتل بعد ذلك زنيم. أن كان ذا مال وبنين. إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين. سنسمه على الخرطوم. صدق الله العظيم. عزیز طلبہ، جلالین شریف کا یہ سبق ہے، پارہ 29 ہے، سورہ ملک الحمدللہ مکمل ہوئی، آج سورہ نون شروع ہو رہی ہے. سورہ نون مکی ہے، 52 آیتیں ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. نون احد حروف الہجا، صحیح قول یہ ہے کہ حروف تہجی میں سے ایک ہے، اور اللہ اعلم بمرادی، اللہ ہی اس کی مراد کو جانتے ہیں. نون کی مراد میں بہت سارے اقوال، حضرت ابن عباس سے قول منقول ہے کہ نون دوات کو بولا گیا چونکہ آگے قلم کی قسم ہے. بعض نے کہا نون حوت وہ مچھلی ہے جس کے اوپر زمین قائم ہے. حضرت ابن عباس سے بھی نون سے مراد مچھلی کا قول منقول ہے. بعض نے نون سے اللہ کے صفاتی نام رحمان، جس کے اخیر میں بھی نون ہے، ناصر نصیر، جو نام ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے، وہ صفاتی نام، ان سب کو رد کرتے ہوئے مصنف صاحب جلالین نے اللہ اعلم بمرادہ کہا، اور ان سب اقوال کو رد کیا کہ وہ سب ظنی مراد، قطعی مراد اللہ تعالیٰ ہی کو معلوم ہے. والقلم قسم ہے قلم کی. قلم یقلم کا سلمان تراشنے کے آتے ہیں، تو چونکہ قلم تراش کر ہی بنایا جاتا تھا خصوصاً پہلے زمانے میں، اس لیے مصدر بمعنی مفعول ہے. قلم الاسفار، ناخن کو تراشنا. القلم، قلم جو تیار کیا جاتا تھا وہ بھی تراش کر تیار کیا جاتا تھا. قلم جمع اقلام آتی ہے. اللہ تبارک و تعالی نے قلم کی قسم کھائی. قلم بہت سارے ہیں، ایک تو قلم تقدیر ہے جس سے اللہ نے تقدیر لکھی ہے، مصنف یہی مراد لے رہے ہیں، اور ایک قلم ملائکہ ہے، فرشتے جس سے بندوں کے اعمال کو لکھتے ہیں، حسنات اور سیئات کو، وہ قلم ملائکہ ہے، اور ایک قلم انسان ہے جو انسانوں کے پاس قلم رہتا ہے. بہرحال اللہ تعالیٰ نے قلم کی قسم کھائی ہے، اس سے قلم کی عظمت سمجھ میں آتی. قلم ایک آلہ علم ہے مضبوط، الذی علم بالقلم، اس لیے قلم قابل تکریم ہے، قابل تعظیم ہے. قلم کو کبھی پاؤں میں نہیں لگانا، ادھر ادھر نہیں ڈالنا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم میں باعظمت چیزوں کی ہی قسم کھائی ہے. والقلم الذی کتب بہ الکائنات، یا کتب بہ الکائنات فی اللوح المحفوظ،
कुतिबा भी मजहूल पढ़ना ही ज़्यादा अच्छा है, जिससे कायनात की सारी चीज़ें लिख दी गई, जिसके ज़रिए से लोह महफूज में कायनात में पेश आने वाली चीज़ मजहूल पड़ी। आप कुतिबा भील कायनात फिल लोह महफूज वमा इस्तुरून, और फरिश्तों के लिखने की भी कसम। सतर इस्तुरू के माना है लिखना, सतर के माना असल आते हैं इकामतुश्शैई फी सफ़, किसी चीज़ का सफ़ में खड़ा होना। तहरीर की भी एक सफ़ बन जाती है सीधी होने की वजह से, गोया सत्र असफ़ मिनल किताब, ये भी जो है किताबत की एक सफ़ होती है, सतर होती है, इसलिए इसका नाम सत्र नसल से आता है। इसी मादे से सही तरह इस्तेमाल होता किसी के ऊपर मुसल्लत होना, गोया जब इंसान किसी पर मुसल्लत होता है तो सतर बनकर खड़ा हो जाता है। सही तरह ऐदा कौम अलैहि क़याम सतर वमा इस्तुरून, फरिश्तों के लिखने की अलमलाइका मिनल खैरी वसरा, जो फरिश्ते लिखते हैं। अल्लाह तबारक व ताला अब जवाब कसम को जिक्र कर रहे, मा अंत बिनिअमत रब्बिका बिमजनून, आप अपने रब के फजल से मजनू नहीं हैं। आप अपने रब, काफिरों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मजनू कहा था, या अय्युहल्लज़ी नुज़िला अलैहि ज़िक्रु इन्नका लमजनून, अल्लाह उसकी तर्दीद फरमा रहे, आप अपने रब के फजल से मजनू नहीं हैं। और कलम और तकदीर और फरिश्तों की तहरीर की कसम खाकर फरमा रहे हैं, जवाब कसम समझ में आ गया कि अल्लाह तबारक व तआला ने पहले से लिख दिया है कि आप तो बड़े दाना हैं, अक्लमंद हैं, फ़हीम हैं, हर तरह के जुनू से महफूज हैं, ये चीज़ आपके लिए पहले ही मुकद्दर कर दी गई, लिख दी गई। कुफार का कहना गलत है, मा अंता या मुहम्मद बिन अहमद रब्बिका बिमजनून, मजनून इसमें मफ़ऊल है, बाज़ायदा है, ताकीद के लिए नफ़ी में ताकीद पैदा करने के लिए, बिल्कुल किसी तरह का जुनून, इंतफल जुनून आन कभी सबब इनाम रब्बिका अलैका बिन्नबुव्वा, जुनून आपसे ख़त्म हो गया भी सबब इनाम रब्बिका, आपके रब के इनाम के सबब, भी सबब का लफ्ज़ बढ़ाकर बता दिया, बिन अमती में जो बा है वो बाएस सबबिया है, नबूवत के ज़रिए जो अल्लाह तबारक व ताला ने आप पर इनाम व इकराम किया है वगैरह। वहदा रद्दुल क़ौली इन्नहु लमजनून, ये उनके कौल की तरदीद है जो उन्होंने कहा था इन्नहु लमजनून। व इन्न लकल अजरन गैर ममनून, ममनून इस मफूल मन यमन के माना एहसान जताना या काटना, बाद ने कहा असल माना एहसान ही करने के और जताने के, चूँकि एहसान जताने से बाज मरता अजर व सवाब भी ख़त्म हो जाता है, इसलिए लाजमी तर्जमा मन न काटने के ममनून ए मक्तून। पीछे गुजर चुका है मन्नून एहसान अजीम को कहा जाता है, मन जो एक भारी वज़न का नाम है उसी से नेमत थकीला के लिए, और एहसान जताना कभी अजर व सवाब के काटने का ख़त्म होने का सबब होता है। व इन लकल अजर गैर ममनून ए मक्तून, وإنك لعلى خلق عظيم, يقينا آپ خلق عظيم پر فائز ہیں, خلق عظيم پر يقينا آپ فائز ہیں। من يمن کے معنی زائل کرنے کے بھی ہیں, عقل ختم کرنے کے اور کم کرنے کے معنی میں بھی لغت میں استعمال ہوا ہے, ممنون مقطوع کے معنی میں, جیسے احسان کرنے کے معنی میں آتا ہے, ایک معنی کاٹنے کے معنی میں بھی ہے। वह इन नकल अला खुलुक अज़ीम, अगली आयत देखे, यकीनन आप दीन अज़ीम, दीन खुलुक अज़ीम पर फ़ाइज हैं। खुलुक से मुराद एक तो ये है कि दीन को लिया जाए, जैसा कि साहब जलालैन फरमा रहे हैं, लेकिन बेहतर यह है कि खुलुक से मुराद इंसान के वो कमालात, खूबियाँ जो इंसान को हासिल होती हैं वो मुराद लिया जाए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो खुलुक अज़ीम कुरान करीम था, कान खुलुकुहु अल-कुरान, खुल्क की सिफत अज़ीम जिक्र की गई। खुल्क की तीन किस्में हैं, खुल्क हसन, खुल्क करीम, खुल्क अज़ीम। खुल्क हसन तो ये है नेकी का बदला नेकी से हो, लेकिन अगर कोई बदी करे तो उसका बदला ले लिया जाए। खुल्क करीम यह है कि बदी को माफ़ कर दिया जाए, और खुल्क अज़ीम यह है कि सिर्फ़ माफ़ी ना किया जाए बल्कि ज़ालिम के साथ मज़ीद एहसान कर दिया जाए, हुस्न सलूक कर दिया जाए, हदिया तोहफ़ा दे दिया जाए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुल्क अज़ीम पर फ़ाइज थे। खुल्क वाहिद इस्तेमाल करके ये बता दिया कि सारे अम्बियाए कराम के अखलाक गोया एक शख्सियत में जमा हो गए, इसलिए खुल्क वाहिद इस्तेमाल किया। या ये भी इशारा हो सकता है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक एक खुल्क को सिफत अज़ीम के साथ मुत्तसिफ किया जा सकता है, इतने अज़ीम अखलाक पर थे। फसतुबसिरु वयुबसिरून, अबसर बाबे फाल से देखना, बस आप देख लेंगे और वो भी देख लेंगे कि तुम में से किसको जुनून है। बिअय्युकुमुल मफ्तून,
मफ्तून फतन फतन फितने में मुबतला करना जुनून भी एक तरह का फितना है। असल माना तो फतन यफ्तिनों के आते हैं सोने को आग में तपाकर जांचना कि खोरा है खरा है या खोट मिला हुआ है। सोने की इस तरह आग में दाखिल करके उसकी जांच होती है। फितने भी जो आता है आजमाइश भी होती है उससे भी खरे खोटे का इम्तियाज हो जाता है। रल यहाँ पर मफ्तून जुनून के माना में है, मफ़ऊल नहीं है, ये मस्दर है। कभी कभी मस्दर मफ़ऊल के वजन पर आता है, जैसा कि आपने इल्म सेगा के अंदर 44 अवज़ान आपने मस्दर के पढ़े हैं, आप देख लें वहां पर इसम फाइल के वजन पर भी कभी मस्दर आता है, कभी इसम मफ़ऊल के वजन पर भी आता है। 44 अवज़ान जो मसादिर के अशार के शक्ल में इल्म सेगा में है वहां मौजूद है। मफ्तून ए जुनून, फतने के माने फिर जाने के भी, फितने में भी आदमी हक से फिर जाता है और जुनून में भी आदमी की अक्ल सही ठिकाने से फिर जाती है। माकूल अल फतून बिमान जो अभी का अम बीमान करीब जान लेंगे कि तुम आपको जुनून है या उनको है। इन न रब का हुआ आलम व बिमान गल्ला सबील, यकीन आपका रब खूब जानता है उस शख्स को जो अल्लाह के रास्ते से भटक गया, और वह खूब जानता है हिदायत याफ्ता लोगों को। सबील दीन इस्लाम मुराद है। सबील असल ऐसे रास्ते को कहा जाता है जिस पर आसानी से चला जाए। दीन इस्लाम यकीनन वो रास्ता है जिसके ऊपर आसानी से चला जाए। इन रब का हुआ आलम व बिमान गल्ला अन सबील ही वह हुआ आलम बिल मुहतदीन, खूब जानता है हिदायत याफ्ता लोगों को। यहाँ पर इसमें तफजील है लेकिन माने तफजील से खाली है, माने तफजील से खाली है, चूंकि अल्लाह का इल्म मुसावी है, बराबर है, कम और ज्यादा नहीं। इंसान का इल्म कभी कम ज्यादा होता है लेकिन अल्लाह तबारक व ताला मुतफावित सिफात से पाक है, अल्लाह के हर सिफत में तसावी है। आलम खूब जानता है वो, माने तफजील से खाली है। और एक बात और इशारा, ऐसा नहीं कि दूसरे लोग जानते हों और अल्लाह खूब जानते हों, अल्लाह तबारक व ताला ही के पास इल्म कामिल है और सारी चीज़ों का असल इल्म है। इसलिए साहिब जलालैन फरमा रहे हैं आलम बमाना आलिम है, फला तुत इल्म कज़िबिन, जब बात ऐसी है अल्लाह फरमा रहे झूठों का आप कहा ना मानिए। ये मुशरिकीन जो झूठे लोग कुफार और मुशरिकीन जो आपको आपकी दावत और मिशन से हटाना चाहते हरगिज़ न करें। वद्दू लौ तुदहिनु फयुदहिनून, वद्द या वद्दू बाबे समिया से ख्वाहिश करना, अधहन युदहिनु इधहान के माना है नर्म पड़ना। दुहनुन मादा है, दुहन के माना तेल के हैं, तेल लगाने से जिसमें में नरमी आती है तो यहाँ पर भी किनायतन नरमी का माना मुराद है। फयुदहिनून वो भी नर्म पड़ेंगे, वो ख्वाहिश रखते हैं कि आप नर्म हो तो वो भी नर्म पड़ेंगे। लो मस्दरिया है यहाँ पर, लो तमन्नी के लिए अगर माने तो फयुदहिनून से पहले फयुदहिनून फा के बाद हुम ज़मीर महजूफ होगी, फहुम युदहिनून तो वो भी नर्म पड़ जाएंगे। लो मस्दरिया माने ये लौली तमन्नी, वद्द के माना तमन्ना करना, ख्वाहिश करना, उनकी ख्वाहिश है आप नर्म पड़े तो वो भी नर्म पड़ेंगे। ये लीनून है लौ का, वद्दू मुदहन तक वह मातूफ़ुन फयुदहिनून वह मातूफ़ुन अला तुदहिनून, इस जुमले का फयुदहिनून। और अगर इसको यानी फिर फयुदहिनून फाए आतिफा होगा, और अगर जवाब तमन्नी माने जो समझ में आया वद्दू से तो फिर फयूद हिनून से पहले कुद्दर कबल हु बादल फाहुम, हुम को मुकद्दर माना जाएगा युद्ध हिनून से पहले और फा के बाद यानी फहुम युद्ध हिनून। वला तुतिअ कुल हल्लाफिन ऐ कसीर अल्हल्फ बिल बातिल, हल्लाफ से गई मुबालगा है, बाब ज़रब से आता हलफ यहलिफ के माने कसम खाना, बहुत कसम खाने वाला, कसीर अल्हल्फ किनाया है झूठे होने की तरफ, चूंकि जो झूठा आदमी होता है बहुत कसम खाता। महीन के माना जलील, महूना यमहुनु महानतन, जलील होना, हकीर होना। और आप किसी ऐसे शख्स की इताअत न कीजिए जो बहुत कसम खाने वाला और जलील हो। कुल हल्ला फी महीन, आप इताअत न कीजिए ऐसे लोगों की जो बहुत कसम खाने वाला महीन और जलील हो। वलीद बिन मुगीरा मुराद है, अल्लाह तबारक व ताला उसी के औसाफ को बयान कर रहे हैं। पहला हल्फ
पहली सिफत हल्ला बहुत कसम खाने वाला, किनाए झूठे होने की तरफ। जो आदमी झूठा होता कसम खूब खाता, महीन बमाने जलील, राय और अक्ल के एतबार से, वरना इस्लाम क्यों नहीं कबूल करता। गरचे वो अपने लोगों में बाइज्जत था, इसलिए कोई तजाद नहीं। अल्लाह ने जो जलील कहा है राय और अक्ल के एतबार से, गरचे वो अपने लोगों में बाइज्जत समझा जाता था। हकीर हमाजिन, हमजा यह हमीजु बाब ज़रब से आता है, इसके माना आते गीबत करना। हमाजिन ए गैयाब, अय्याब ऐब लगाने वाला और गीबत बयान करने वाला। हमज के असल माना हरकत करने के, हमजदुशी मैंने चीज़ को हरकत दी। जब गीबत होती है तो आदमी सुनकर हरकत में आ जाता है, हैरान हो जाता है कि ऐसी बात बयान कर रहा जो उसके अंदर मौजूद नहीं है। हमजा भी इसी से, हमजा चूँकि हमजा की अदायगी में भी हरकत होती है, झटका देना पड़ता है जबान को। हमाजिन अय्याब बिन मुख्ता बिन मशा बिन अमीम, चुगलिया करता फिरता है, मशा चलते फिरना लोगों में फसाद फैलाने के लिए। चुगलखोरी इसीलिए की जाती है ताकि लोगों में फसाद, और उस चुगलखोर आदमी खूब चलता फिरता है, इसको बहकाओ उसको बहकाओ और ऐसी बातें करते रहो। नमीम चुगलखोरी, नम यनिम्मु ये भी ज़रब से आता है। नमुन का सलमान हम्स और हरकत खफीफा के हैं, हरकतें खबर चुगलखोर की कोशिश यही होती है कि हमारी बात की दूसरे को खबर ना हो। हम मामूली आवाज़ में बात करता है, हल्की हरकत करता है। हम हम्स तो नमुन के सलमाना हम्स के हैं और हरकत खफीफा के हैं, लेकिन मुराद चुगलखोरी, चुगलखोर की हरकत हम्स और हरकत खफीफा की होती है। चुगलिया करता फिरता है, साइम बिल कलाम बैन नास, यानी लोगों के दरमियान बातचीत लेकर चलता रहता है। अला वजील इफसाद बैनों, लोगों के दरमियान फसाद फैलाने के लिए। मन्ना लिल खैर, खैर के काम में बहुत रुकावट डालना। मन्ना से गैर मुबालगा है, मना से रोकना, खैर के कामों में रुकावट डालने वाला मुराद हो, या ज़कात को रोकने वाला मुराद हो, माल को बहुत रोकने वाला यानी बड़ा बखील है, हुकूक़ को अदा, हुकूक़ को मालिया को अदा नहीं करता। मोतदिन असीम, मोतदिन हद से तजावज़ करने वाला जालिम, असीम बड़ा गुनहगार है, आसिम के माना में है, इस्म से बना है, असीम से गैर सिफत है। इस्म गुनाह के असल माना पीछे करना, इस्म के माना पीछे करने के हैं, गुनाह भी इंसान को पीछे कर देता है। असीम से गैर सिफत बराए मुबालगा है, बड़ा गुनहगार। उतुल अतला यातिलु ये भी ज़रब ऐसे है, उससे से गैर सिफत। उतुल माने सरकश, सख्त मिजाज, बद मिजाज, असल माना है सख्ती के साथ किसी को खींचना। बद मिजाज में, उसके मिजाज में सख्ती होती है। इमाम राग़िब ने उतुल की तारीफ, अतुल की तारीफ के, अलअख़्ज़ु बिमजामिअ शय्यि वजर्रुहु क़हरन, किसी चीज़ को अच्छी तरह दबोच लेना और उसको सख्ती के साथ खींचना, बदमिजाज शख्स ऐसे ही करता है। उतुल बाद ज़ालिक ज़नी, इसके अलावा वह हरामज़ादा भी है। इन सब के अलावा ये सिफात तो है ही है। गलीज उतुल की तशरीह के, गलीज़ जाफ़िन बदमिजाज, खुश्क मिजाज है। बाद ज़ालिक इन सब के अलावा वो हराम ज़्यादा भी है। ज़नीम हराम ज़्यादा मुराद है, वलदुज़्ज़ना मुराद है। असली लफ़्ज़ ज़नमतुश्शात से, कान बकरी के कान में गोश्त का थोड़ा हिस्सा, ज़ायद हिस्सा कभी कभी लटक जाता है, उसको ज़नमतुश्शात बोला जाता है, उससे ज़नीम है। हराम ज़्यादा भी, वलदुज़्ज़ना भी, ज़ायद होता है नसब से, लटका हुआ हिस्सा होता है, हरामजादा ही था ये वलीद बिन मुगीरा। सारे सिफात सही हैं। रिवायतों में आता है जब यह आयत नाजिल हुई और ये औसाफ बयान किए गए तो तमाम औसाफ को अपने अंदर पाया, लेकिन जनीम ये खुद सोच में पड़ गया कि मोहम्मद के रब ने मेरी सिफतें जिक्र की है, जनीम कैसे हूँ। अपनी माँ के पास गया, पूछा उसने, सही बता मेरे बारे में क्या है। कहा, हाँ मैंने तेरे बाप के गुलाम को अपने ऊपर काबू दे दिया था और तू उसी से पैदा हुआ। वलदुज़्ज़ना था, बाप ने भी उसको अपना बेटा होने का दावा 18 साल के बाद किया है, जैसा कि आगे आ रहा, दईयुन फी कुरैश। हरामज़ादा मुराद ले, नसब किसी से साबित नहीं था, जिसके नसब को अपने साथ साबित किया जाए। दई वह वलीद बिन मुगीरा इद्दाउ अबूहु बादा थमानिया अशर सनतन, 18 साल के बाद। हज़रत इब्न अब्बास फरमाते, ला नअलमु अन्न अल्लाह वसफ़ अहदन बिमा वसफ़हु मिन अल-उयूब, हम नहीं जानते किसी के अल्लाह ने ऐसे औसाफ़ बयान किए जो अयूब वाले औसाफ़ इसके बयान किए, उसके साथ आर को लाहिक कर दिया, कभी उससे अब आर जुदा नहीं होगा। और ये बाद ज़ालिक जो आया ज़र्फ़, ये ज़नीम से मुतअल्लिक है, मुक़द्दम है, इसी को करे। वतअल्लक़ बिज़नीम अज़्ज़र्फ़ु क़ब्लहु, माक़बल वाला ज़र्फ़ ज़नीम से मुतअल्लिक है।
और थोड़ा पढ़ लेते हैं। अनकान दामानी व बनीन, ये किमाल और औलाद वाला है, अनकान इसलिए और ज़्यादा उसको फ़ख्र हो रहा है। ए लि अन हरफ जर मुकद्दर है अन से पहले, लि अन का नदा माली, और ये लि अन का नदा माली व बनीन ये मुतालिक है जिस पर अगली आयत दलालत कर रही है, यानी इदा तुतला अलैहि आयतुना, वो जो मेरी आयतों को झुटलाता इसलिए कि वो माल और औलाद वाला है। तो ये आगे की आयत इसके ऊपर दलालत कर रही, इसी को मुसन्निफ ने फरमाया ये बीमा दल्ला लि अन व मुतालिक बीमा दल्ला अलैहि इदा तुतला, जिस पर यानी अन का नदा माली व बनीन माल और औलाद वाला है, मेरी आयतों के झुठलाता है इसलिए कि माल और औलाद वाला है। जब उस पर हमारी आयतों की तिलावत की जाती है कहता है ये पहले लोगों की मनगढ़ंत बातें, तुतला तलायतलु तिलावतन से वाजिबुल इत्तिबा कलाम को पढ़ना, असातीर उस्तूरतन की जमा है। ए कज़्ज़ब बिहादा, इन आयतों को झुटला दिया, लि इनआमिना अलैहि बिमा ज़िकरा, हमारे इनाम की वजह से जो जिक्र की गई, यानी अन का नदा माली व बनीन, एक क़िरात में अन है, अन का नदा माली व बनीन बिहमज़तैन मफ्तूहतैन, दो हमज़ा है, सनसिमु अलल खुरतूम, अन करीब हम उसकी नाक पर निशान लगा देंगे, वसम यसीमु ज़रब से निशान लगाना, खुरतूम असल हाथी कि सूंड को बोला जाता है या खिंजीर के नथने को बोला जाता है, अल्लाह तबारक होता है उसकी हकारत बयान करने के लिए उसकी नाक को खुरतूम से ताबीर किया, निशान लगा देंगे, चुनांचे गज़वे बदर में उसकी नाक पर जख्म आया था, हमेशा के लिए निशान लगा। ऐसा न जालो आला अनफी आलामतन यो अयरो भी है माश, उसको ऐरत दिलाई जाएगी जब तक वो जिंदा रहेगा। फ़ुति मनफू बिस सैफ यौम बद्रीन, उसकी नाक काट दी गई तलवार के ज़रिए, यौम बद्रीन बदर के दिन। अल्लाह तबारक व तआला हम सब के लिए समझना आसान फरमाए। व सल्लल्लाहु अला नबी करीम व अला आलिही व असहाबी अजमाइन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। अस्सलामु अलैकुम, ला तंसौ अल इअजाब बिल वीडियो व अल इश्तिराक फिल क़नाअ तशजीअन लना लिनस्तमिर्रा बिनशर अल मज़ीद इन शाअ अल्लाह।